करने की बहुत बधाई आपकी टीम लगने देखने। तो दोस्तों फाइनली गाड़ी आ चुकी है और ये मेरा दोस्त है कुलदीप और इसे तो आप जानते ही हो, नरेश सोलंकी हमारे होनहार दमदार प्लेयर हैं, बहुत बड़े प्लेयर। और ये गाड़ी ये है सत्तन भैया, ये है हमारे गिरिराज भैया, ये आए हैं पलवल से। ये तो ऐसी फालतू। हेलो दोस्तों, नमस्कार, जूले, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है तरुण कुमार और आप देख रहे हैं तरुण कुमार ब्लॉग्स। और इस समय मैं अपनी गाड़ी की डिग्गी में हूँ, आगे से दिखाता हूँ आपको। ये है गाड़ी का फील। ओ हो, अभी चाबी नहीं है इसकी, इसलिए खुल नहीं रहा है। आजा अंदर आजा। और ये देखो, ओ हो, क्या बात है। चौई साहब कैसा लग रहा है? बहुत मजा आ रहा है। गाड़ी कैसी है? एकदम टॉप है। हाँ भाई नरेश भैया, मजा आ गया एकदम। ब्लैक मौज आ गई, मौज। ब्लैक वो कहते हैं ना, गाड़ी एकदम ब्यूटी विद ब्लैक, ब्यूटी विद ब्रेन कहते हैं, लेकिन ये ब्यूटी विद ब्लैक है। पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। इस समय हो रहा है 6 सवा 6 हो रहा है और इतनी ज़्यादा गर्मी लग रही है। 6-10 और पूछो मत, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है। अब यहाँ से बस निकलते हैं और सीधा आपको मिलते हैं घर। अभी मैं क्या कर रहा हूँ मालूम है? ये दिख रहा है, ये पॉलिथीन यहाँ से निकल रही थी, मैं इसको चिपका रहा था क्योंकि अभी नहीं है ना। ओ मेरा राजा बाबू।
इतने गोरे। हाँ गाड़ी देखी थोड़ा घुमाते रहना और यूं करके कभी कभी आपके अंदर इसलिए 3 बार आचमन करना है आपको। ओम केशवाय नमः पी जाओ, ओम नारायणाय नमः और पी जाओ, ओम माधवाय नमः और पी जाओ। हाथ धो आदित्यावस्व रुद्रा विश्वे देवामृतगण तिलकन्ते प्रयक्षन् येन वद्धो बलिराजा दानवेन्द्रो महाबल तेन त्वां प्रतिपद्नामि रक्षेमाचलमाचल भूर्भुवस्वः। ओम विष्णु नमः परमात्मने पुराण पुरुषोत्तमस्य श्री विष्णुनाथर्गते मासानामुत्तमे मासे सोमासे भूर्भुवस्वः वैशाख मासे। कहने का भाव ये है कि मेरा नाम ये, मेरा गोत्र ये। ओम हरि ओम स्वस्ति न इंद्रो वृद्धस्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्वकरोमि। कस्तूरी ते कमललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासा स्वस्ति न इंद्रो वृद्धस्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेभ्यो नमः। सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः प्रीयतां नमो नमः श्री गुरुवे भूर्भुवस्वः। सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः प्रीयतां नमो नमः। चारों नींबू कुचल जाने चाहिए, बचना नहीं चाहिए, ऐसे लगाना, सेंटर में लगाना है ना। दिल गाड़ी के ऊपर आपको छिड़क देना है। बोले कृष्ण कन्हैया लाल की जय। मरिहि ओम यानि कानि च पापानि जन्मान्तरकृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणां पदे पदे। मंगलम पदे पदे मंगलम भगवान् विष्णु मंगलम गरुड़ध्वज मंगलम पुंडरीकाक्ष मंगलाय तनो हरि भूर्भुवस्वः। सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः कृष्ण नमो नमः भूर्भुवस्वः भगवते सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। बस जल बचा लेना। बिंदी लगाओ। महालक्ष्मी नमस्तोभ्यम नमस्तोभ्यम सुरेश्वरी हरप्रिय नमस्तोभ्यम नमस्तोभ्यम दयानिधे सिद्धये भूर्भुवस्वः। स्वस्ति श्री मंगलार्पणमस्तु। बोलिए कृष्ण कन्हैया लाल की जय। सद्गुरुदेव भगवान की आज के आनंद की। आप स्टेशन पे बैठे, फर्स्ट ईयर में गाड़ी आपको आगे लेनी है, नींबू आपने अच्छे से लगानी है। स्टीयरिंग पे बैठो। हरि ओम कर्पूर बढ़ाइए। हाथ जोड़ के प्रणाम कर लो, दंडवत कर लो, गाड़ी बंद कर लो। ये दीपक ठाकुर जी के सामने रख दो। हाँ बस ये बात। ये नहीं कि नॉर्मल गाड़ी है, ये हमारे लिए भगवान है, इसी से हम व्यापार के लिए और अपेक्षा करेंगे। हमारा जैसे आपने और भाइयों से कहा ना कि 6 मंथ में बिल्कुल मेरी जगह आप होनी चाहिए, तो ये भी तो देखेंगे कि हम भी ऐसे भी हम भी दंडवत करें। क्यों आप लोगों के हृदय में भी ऐसा जोश है ना कि 6 मंथ बाद हम भी ऐसा जोश। हाँ भाई मानो, कैसी लग रही है गाड़ी? बढ़िया, मजा आ रही है? बढ़िया।